हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने टेक्नो स्पार्क 20 प्रो एंड्रॉइड मोबाइल फ़ोन में अगर आपके मोबाइल से कॉल करते समय आवाज़ नहीं जा रही है तो इस प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। देखिए दोस्तों, अगर आपके मोबाइल से कॉल करते समय आवाज़ नहीं जाती है ना, तो इसके सॉल्यूशन के लिए सबसे पहले मोबाइल फ़ोन को एक बार रीस्टार्ट करना है। ठीक है, अगला काम ये करना है कि आपके फ़ोन में फाइल का ऐप है, इसे ओपन करना है। इसमें आपको नीचे की साइड ये ऐप्स का ये ऑप्शन टैप करना है। यहाँ पर आपको सबसे ऊपर ये सिस्टम ऐप लिखा हुआ है ना, इसे टैप करना है। अब इस पेज में आप नीचे आएंगे तो आपको ये ऑप्शन मिलता है एंड्रॉइड सिस्टम, इसे टैप करना है। अब इसके अंदर आपको नीचे स्टोरेज एंड कैच का ये ऑप्शन टैप करना है। यहाँ पर आपको क्लियर कैच का ये वाला ऑप्शन टैप करना है, तो आपका कैच के सामने डेटा जीरो हो जाता है। ठीक है, अब देखिए अगला काम ये करना है कि आपके मोबाइल फोन में छोटा सा माइक होता है, माइक को आपको हल्के हाथों से साफ करना है। होता क्या, माइक में थोड़ी बहुत धूल मट्टी जमा हो जाती है जिसके कारण कॉल करते समय आवाज नहीं जाती है। ध्यान रखिएगा, माइक को हल्के हाथों से साफ करना है। ठीक है, अब देखिए अगला काम ये करना है कि आपको अपने मोबाइल फोन का ना सॉफ्टवेयर आपको चेक करना है कि वो अपडेट है या नहीं है। इसके लिए पहले फोन का इंटरनेट चालू रखना है, इसके बाद फोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। इसमें आपको नीचे की साइड इस सिस्टम पे आपको टैप करना है। अब इसके अंदर आपको ये सिस्टम अपडेट पे टैप करना है। यहाँ पर आपको ये ऑनलाइन अपडेट पे टैप करना है। अब आपको जो है इस वाले पेज पे कोई भी अपडेट का बटन या डाउनलोड इंस्टॉल अगर यहाँ पे लिखा हुआ दिखाई देता है तो इसे आपको टैप करके फोन का सॉफ्टवेयर अपडेट करना है। ठीक है, अब देखिए अगला काम ये करना है कि आपको अपने मोबाइल फोन को ना रीसेट करना है। देखिए मोबाइल फोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस कोई भी काम नहीं करते हैं, तब आपको फोन को रीसेट करना है, अदरवाइज नहीं करना है। फोन को रीसेट करने के लिए फोन का सेटिंग पेज ओपन कर लीजिए। इसमें आपको नीचे की साइड ये सिस्टम पे आपको टैप करना है। इसके अंदर आपको ये रीसेट ऑप्शन टैप करना है। यहाँ पर आपको इरेज ऑल डेटा फैक्ट्री रीसेट का ये ऑप्शन टैप करेंगे तो इससे आपका फोन रीसेट हो जाएगा और आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। लेकिन फोन को रीसेट करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फोन का जो भी डेटा है उसका बैकअप ले लीजिए अपने फोन में। और दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके फोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। तो ये दो काम पहले करने हैं, उसके बाद फोन को रीसेट करना है। ठीक है, तो मेरे बताए हुए तरीकों से आपकी प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो जाएगी। ठीक है ना।